निजामुद्दीन, आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज पिक अप द फोन। किसी भी मोबाइल की रिंगटोन के साथ अपने नाम की रिंगटोन बनवाने के लिए अपना नाम कमेंट में लिखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपको रिंगटोन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही रिंगटोन बनवाने के लिए कमेंट करें। थैंक यू।